गाइस आजकल ये प्रोडक्ट ऑनलाइन में बहुत ज़ोरों शोरों से बिक रहा होगा। डेफिनेटली मुझे भरोसा है आपने भी ये प्रोडक्ट को देखा होगा। तो प्रोडक्ट है क्या? ये प्रोडक्ट है वॉशिंग मशीन क्लीनर। प्रोडक्ट का तारीफ में बॉक्स के ऊपर लिखा हुआ है कि ये आपका वॉशिंग मशीन को क्लीन करेगा, आपका वॉशिंग मशीन का क्लीनिंग एफिशिएंसी बढ़ाएगा, साथ ही साथ वॉशिंग मशीन में अगर कोई गंदा स्मेल होगा तो आपको वो भी हटा देगा। लेकिन सच में क्या ये काम करता है? तो फिलहाल ये मुझे मालूम नहीं है। मैं एक बार इसको यूज़ करके फिर आप लोगों के लिए नेक्स्ट वीडियो लाऊंगी। क्या सच में ये खरीदना चाहिए वॉशिंग मशीन को क्लीन करने के लिए?